स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल हिडन स्टोरी पर। आपका प्यार हमें प्रेरणा देता है। इसलिए अगर आप नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं। ओडिशा के भाद्राक जिले से एक दिल दहला देने वाली वारदात सामने आई है। रात के करीब 1 बजे NH 16 के पास एक ट्रक ड्राइवर अपनी गाड़ी रोकता है और फिर अचानक रिवर्स लेकर एक महिला की तरफ दौड़ पड़ता है। CCTV फुटेज में साफ दिखता है वो महिला मानसिक रूप से अस्वस्थ थी, लेकिन उसने खतरा भांप लिया था। फिर भी ट्रक ड्राइवर उसे जबरदस्ती खींचकर अपने साथ ले गया। ये नज़ारा हर देखने वाले को हिला देता है। पुलिस ने अब इस मामले की बड़ी जांच शुरू कर दी है। CCTV फुटेज के आधार पर आरोपी की तलाश जारी है।